आकाश ये आकाश पहले चार ले अल्लाह तोड़ दे पूरा घंटा
बोलो 200 200 200 250 250 250 ना 300 300 खाली 300 खाली 300 रुपये खाली 300 खाली 300 ये कम लगे 150 ये 10 रुपये कम बोलो 5 6 7 100 रुपये 100 रुपये 150 150 150 खाली 150 खाली 150 खाली 150 ये भाई खाली 150 खाली 150 जाना खाली 150 रुपये चलो आइए बोलो बोलो 200 200 10 200 खाली 200 खाली 200 पडला खाली 200 खाली 200 रुपये शानू कर सर थोड़ा तो नवा नहीं बरे 2 2 4 5 6 बोलो 50 रुपये 75 रुपये 100 रुपये 125 125 शानू ये 350 175 200 एक रुपया कम नहीं 150 175 200 200 250 300 30 रुपये 30 रुपये बोले बोलो यस सर बोले 100 रुपये बड़ा चला 100 रुपये चला खाली 75 रुपये खाली 75